हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त टिप लाया हूँ। हमारे पास एक पेशेंट आया है, उसको बहुत खांसी हो रही है। आपको खांसी हो रही है? आप खांस के दिखाएं। आपको एक टिप बताता हूँ। सरसों का तेल लेंगे और उसको थोड़ा सा गरम कर लेंगे। छोटा हो या बड़ा हो, दोनों ही रेमेडी यूज कर सकते हैं। इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। ये ऑयल है सरसों का। आप इसके हल्के हल्के घर पर मसाज कर। इसके तेल तेल इसके पसलियों में भी लगाना है। आप चाहें तो उसके बाद थोड़ी सी विक्स भी लगा सकते हैं। 5 मिनट में आपकी खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। एक जबरदस्त टिप है। आपको इससे कितना फायदा हुआ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।